अस्सलाम वालेकुम दोस्तों प्लम्बर कहता है मेरी वीडियो पर 24 घंटे के अंदर 1 लाख व्यूज़ आते हैं। ठीक है, मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा वो आंखों वाले अंधे, उसमें भी सुन्नियों का हाथ है, क्योंकि सुन्नियों ने तेरी वीडियो देख के उसका जवाब तैयार करना होता है। ठीक है, तेरे हक में सिर्फ़ और सिर्फ टिकटॉक पे 4 या 5 बंदे वीडियो बनाते हैं, चल 10 हो जाएंगे, और तेरे ख़िलाफ़ सैकड़ों वीडियोज़ होती हैं, वो भी सुन्नी बनाते हैं। ठीक है, पर तू है आंखों वाला अंधा, तुझे नज़र नहीं आता, और ना तेरे खोतों को नज़र आता जो तुझे मानते हैं। मैं तुझे सिर्फ इतना कहूँगा कि एक दिन सिर्फ अपने कमेंट डिलीट ना करी जो सुन्नी करते हैं, वो वाले कमेंट डिलीट ना करी। ठीक है, और फिर तुझे पता चल जाएगा तेरी औकात क्या है। खुदा हाफिज़।